अस्सलाम वालेकुम। मौसम बदल रहा है, सर्दियां आने वाली हैं। बच्चे बूढ़े जवान सबको खांसी और सांस की तकलीफ ज़्यादातर होने का खदशा रहता है। छोटे बच्चे और बूढ़े इसमें ज़्यादा मुब्तला होते हैं। यानी जैसे ही मौसम बदलता है या सर्दी शुरू होती है या बाहर का मौसम आने लगता है तो अक्सर मरीज़ों को सांस की तकलीफ शुरू हो जाती हैं। यानी ऐसी सांस की तकलीफ जो किसी एलर्जी की वजह से हो तो उनके लिए माइटिका टेबलेट 10 mg इंतहाई ज़बरदस्त और बेहतरीन दवा है। इसी तरह छोटे बच्चों के लिए माइटिका 4 mg के साशे इस्तेमाल किए जाते हैं। अगर किसी को सांस की तकलीफ हो रही है, घबराहट हो रही है, खांसी है, बदलते मौसम का असर है, उसके साथ साथ उसके सीने में जकड़न हो रही है तो फिर माइटिका मोंटिलोकास्ट सोडियम 10 mg इस्तेमाल की जा सकती हैं। नाजरीन, मोंटिलोकास्ट सोडियम या माइटिका टेबलेट लेने का तरीक़ाकार ये है कि रोज़ाना शाम को एक टेबलेट पानी के साथ 7 दिन तक लें। हर तरह की एलर्जी वाली खांसी, दमे की तकलीफ, सांस की तंगी, सीने की जकड़न और बदलते मौसम से आपके सीने और गले में होने वाली बीमारियों का वाहिद इलाज है। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है। अक्सर मरीजों को इसके खाने के बाद चक्कर या आंखों के आगे अंधेरा आ जाता है। ऐसी सूरत में हमेशा इस्तेमाल करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर से ज़रूर रुजू कर लें। आखिर में आपको फिर बता दें कि सांस की तंगी, दमा, निमोनिया, सीने की मुख्तलिफ बीमारियों में खांसी, सांस की तकलीफ और नालियों की तंगी के लिए वाहिद इस्तेमाल होने वाली दवा माइटिका यानी मोंटिलोकास्ट सोडियम है।